आज एक हम ऐसे किसान साथी से मिलाने जा रहे हैं जो 30 बीघे में खेती करते हैं और मात्र 30 भैंसों का पालन करते हैं। यह फार्म है गुजरात में। तो कैसे क्या इनकी दिनचर्या रहती है, कैसे इस डेयरी फार्म से मुनाफा ले रहे हैं और खेती में क्या क्या करते हैं, किसान साथी से मिलते हैं। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फार्मिंग एजुकेशन अब में। सर नमस्कार। नमस्कार सर। तो आपके पास कितने पशु हैं? कुल टोटल 30 भैंस है। 30 भैंस है और साथ में आपने कटड़ियों को भी तैयार कर रखा है। तो अगर देखा जाए आपके फार्म में तो कौन कौन सी नस्ल की भैंस का पालन करते हैं? सब बनी नस्ल की है। सब भी बन्नी नस्ल की भैंस। तो बन्नी नस्ल ही क्यों चुना आपने? बनी नस्ल वो सही भैंस होती है, नहीं, सही धोने के अच्छा। रखने के वो उसकी महंगी भैंस होती है। महंगी भैंस होती है। अगर बेचने जाते हैं तो भैंस भी महंगी महंगी मिलती है, मिलती मुर्रा है। से कम रेट नहीं है इसका। इसका एक ये रीजन तो हो गया मेन। और क्या रीजन है बन्नी भैंस पालने का? बनी भैंस पालने के लिए तो उसका बच्चा है वो भी अच्छा होता है और उसकी जो दूध की क्षमता है वो भी बढ़िया होती है। अच्छा अच्छा, क्या बात है, क्या बात है। जैसे हम देख पा रहे हैं पूरा फार्म आपका खचाखच भरा हुआ है। तो बड़ी भैंस किस साइड आपने बांध रखा है? बड़ी भैंस यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक टोटल आपके पास 30 पशु हैं। 30 पशु है, छोटे बड़े। अच्छा ठीक है। तो बड़े पशु कितने हैं दूध देने वाले? 17 बड़े 17 है और जो कटड़िया है वो 13 है। तो आइए यहाँ से शुरुआत करते हैं, पशुओं के बारे में डिटेल से जानकारी लेते हैं। तो जो आपके पशु हैं आपके फार्म के तैयार किए हुए हैं कि खरीदे हुए हैं? नहीं, फार्म से तैयार किया है। फार्म के तैयार किए हुए हैं। अब देख पा रहा हूँ भूरी भैंस। तो ये फार्म के तैयार की हुई है, खरीदी हुई है? वो खरीदी हुई है। ये खरीदी हुई है। ये कितने लीटर वाली भैंस है? आखड़ में लाई थी। अच्छा, ड्राई भैंस। ड्राई भैंस कितने की पड़ी थी? वो 85,000 में लिया था मैंने। 85,000। अच्छा, कहाँ से लेके आए थे? वो सोई गांव से। सुई गांव से लेके आए थे। अच्छा, तो कितना दूध निकाला इसने? 5 लीटर दूध दिया। वो ड्राई थी। अच्छा, तो कौन सी ब्यात में इस समय प्रेग्नेंट है? चौथा बेहतर होएगा। चौथा बेहतर ब्याएगी अब। अच्छा, और एक ये भी भैंस है बन्नी। ये कौन सी ब्यात में है? ये तीसरा बेहतर। तीसरा बेहतर। और ये वाली? ये वाली तीसरा। कहने का पूर्वजों का काम है भैंस पालने का। पूर्वजों का। तो भैंस भी पालते हैं प्लस खेती करते हैं। तो खेती में आप क्या क्या करते हैं? खेती में क्या क्या करते हैं आप? खेती में चौमासा में बाजरा और ज्वार और जो सियाल ऋतु में कुछ जीरा एरंडा। अच्छा, एरंडा। क्या बात है। ये जो बुल, मुझे लगता है बुल भी बन्नी नस्ल का है। हाँ, बुल भी बनी नस्ल। बुल अपने फार्म में आपने पाल रखा है? हाँ। तो ये अपने फार्म में तैयार किया कि खरीद के ले गए? खरीद के ले आया। अच्छा, कितने दांत में है ये भी 85,000 में लाया था। वो अतियर 6 दांत है। 6 दांत है। कहाँ से लेके आए थे बुल को? वो मैंने तो सोईगाम से लिया। वो सोईगाम वाले ने बनी से लाया था। बन्नी से लाया था। 85,000 में मिला। तो कैसा काम कर रहा है ये? बढ़िया। बच्चा बढ़िया आता है। इसी से बनती है। बच्चा बढ़िया आता है। बच्चा बढ़िया आता है। वो बच्चा है वो। अच्छा, चलो बच्चे तो अभी जाके देखेंगे। जैसे साइड बच्चे बंधे हुए हैं। तो इसके रिजल्ट कब से आना शुरू हुए? मतलब कब से इसको रखे हुए हैं फार्म में? गई साल लाया मैंने। अभी वो आ साल वो बच्चा देने वाली वो सब। अच्छा, तो फार्म तो बड़ा बेहतरीन बनाया आपने। जैसे कुछ खुली भैंसें हैं, कुछ सेट के अंदर है। तो पहले कैसे पालते थे? किसी छपरे के नीचे पालते थे कि सब पहले से ऐसा सेटअप था? नहीं, पहले से भी खुले में थी। पहले से खुले में थी। तो ये जो सेटअप आपने कब बनाया? जो यहाँ पे टीन सेट पड़ा हुआ है, लाइट भी लगी हुई है, पंखे भी लगे हुए हैं। वो 2-3 साल पहले। अच्छा, 3 साल पहले ये पूरा सेटअप बनाया आपने। जो आप बुल दिखा रहे थे वो वाला, उसका कौन सा बच्चा है? ये 3 बच्चा वो अभी जनी है। 3 भैंस। 3 भैंस। अच्छा, ये 3 रिजल्ट आपके फार्म में है। पाड़ी है या पाड़ा है? 3 पाड़ियों है। तीनों पाड़ी है। क्या बात है, मतलब रिजल्ट बढ़िया है। आते ही फार्म में खुशखबरी दे रहा है। अच्छा, सबसे ज्यादा दूध देने वाली कौन सी भैंस है आपके फार्म में? वो 3 दिन से जनी हुई है। वो सबसे ज्यादा दूध देने वाली है। ये वाली सबसे ज्यादा दूध देने वाली भैंस है। तो क्या दूध निकालेगी? गई साल मैंने लिया था रामसिंह भाई मास्टर के पास से लाया था मैंने। अच्छा, वो 10-10 लीटर दूध दिया मैंने एक टाइम का। हाँ। तो क्या रेट के लेके आए थे आप? 1,60,000 में। 1,60,000 में लेके आए थे। अच्छा, तो भैंस बढ़िया लगी आपको? 1,60,000 में अगर 20 लीटर की मिल जाती है तो क्या ही बुराई है। मुझे नहीं लगता कोई बुराई है। तो यही एक 20 लीटर वाली की और भी भैंस 20-20 लीटर और भी है? मैंने घर पे तैयार की है। और आ साल 15-20 दिन से जनी हुई है ये वाली। उसका बच्चा मर गया इसका? हाँ। अच्छा, ये कितना निकालती है? अभी तो 60 लीटर है। वो दूध पर आएगी। गई साल पहला बेहतर में 10-10 लीटर दूध दिया जी।
पहला बेहतर में 10 लीटर टाइम का? हाँ, 9 कौन से ब्यात में है? 10 लीटर। ये दूसरा बेहतर, दूसरे ब्यात में 20 लीटर निकाल रहे हैं? पहला बेहतर में। अच्छा, पहले ब्यात हाँ, में। अभी दूसरा है। अब दूसरा है। अभी उसका बच्चा मर गया है, वो भी 7-7 लीटर दे रही है। अच्छा, 15-20 दिन हुआ 15-20 दिन हुआ बियाने तो बिना बच्चे के दूध तो दे रही है? दे रही है। अच्छा, तो कुल मिला के बढ़िया है। भैंस पालन में आप बन्नी ही बेस्ट रखे हो, क्योंकि बन्नी की कीमत अच्छी मिल जाती है। मिल जाती है। और यहाँ बच्चे बहुत शानदार तैयार किए हैं आपने। तो बच्चे तैयार करने में क्या कुछ आप कुछ खास बातों का ध्यान रखते हैं? खास बात तो ये गर्मी में भी ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन तो कुछ सब भैंस जो मोटी भैंस का जो आप रख रखाव रखते हैं वो। अच्छा, तो इनको क्या कुछ अलग से खिलाते पिलाते हैं या इनके वेस्टेज में पाल लेते हैं? कुछ नहीं, कुछ नहीं, अलग कुछ नहीं, अलग कुछ नहीं कराते। इनके पेट साफ करने के लिए, पेट के जो कीड़े रहते हैं उसको मारने के लिए कौन सी दवा वो भी देते हैं? बनास डेयरी में डेयरी से लाता हूँ हम। वो आती है कैप्सूल गोली, अच्छा, वो खिलाता हूँ। अच्छा, जैसे बनास डेयरी मैंने सुना है कि बनास बच्चा दान भी देती है। बच्चा दान देती है। तो आपको अभी तक कितना बच्चा दान मिला, कितने पशु? बच्चा दान मैं नहीं लाता हूँ, क्योंकि 20 फ्री मिलता है तब भी नहीं लाते आप? नहीं लाता। क्यों? वो नहीं लाता, वो बड़ी भैंस को जो खिलाता हूँ वो भी बच्चे को भी खिलाते हैं। नहीं, वो तो बात सही है, लेकिन जब फ्री में मिल रहा है, 20-20 हज़ार रुपए का दाना मिल जा रहा है, बच्चा दान, तो आप वो खिलाओ। है वो फ्री में तो नहीं है, वो कहीं एमा का सब्सिडी वो देती है बनास डेयरी सब्सिडी आपको। हाँ, 50%। 50%? 50%। तो 50% तब भी फ्री में, फ्री जैसे ही है, 50% अगर दे रही है तो। पण वो बच्चों के लिए अलग लाना पड़ता है ने, इसलिए मैं नहीं लाता हूँ। वो बड़ी भैंसों के लिए जो दाना लाते हो वो उसको भी साथ में खिलाता हूँ। अच्छा, तो जो बड़ी भैंसों को लाते हैं वही साथ में खिला हाँ, देते ये हैं? साथ में खिलाते हैं। अभी थोड़ा मैं भैंसों को दाना दिखा देता हूँ। इस समय दाने में क्या क्या खिला रहे हैं? दाने में जो कपासिया खल और मकाई की जो बेड आती है, मकाई का भूसा आपके यहाँ हाँ, बोलते हैं? भूसा। अच्छा, तो कितना एक पशु को देते हैं? एक पशु को 4-5 किलो 4-5 किलो टाइम का। जो भी फीड रखा हुआ है कौन सी भैंसों का फीड है? ये अभी जनी हुई 4 भैंस है। अच्छा, इसके लिए। अच्छा, जो भैंसों ने बच्चा दिया है उसके लिए रख इसके रखा है। लिए। अच्छा, जैसे मैं देखा कि आपकी भैंसें घूमने भी जाती हैं, तो कितने घंटे आप अपने भैंसों को घूमने के लिए भेजते हैं? सुबह में 9 बजे यहाँ फार्म से खुले बाड़े में चली जाती है। खुला बाड़ा भी बना रखा है? हाँ। तो खुला बाड़ा आपने क्यों बना रखा है? जैसे लोग तो बहुत कम ही घुमाते हैं भैंसों को, एक पास ही रखते हैं, मतलब एक ही जगह पे रखते हैं, तो घुमाने से क्या फायदा होता है? घुमाने से जो उसकी खरी होती है, खुरपैर? हाँ, अच्छा, तो बीमार भी नहीं होती। अच्छा, वो ताजी जनी हुई भैंस है तो अभी जंगल में घूमने के लिए जा रही है। अच्छा, कुल मिलाकर एक्सरसाइज करवाते हैं डेली। तो अभी इस समय कितना दूध हो रहा है गर्मी में? क्योंकि गर्मी में दूध का उत्पादन तो कम हो जाता है। गर्मी में कम देती है। तो कम देती है? अच्छा, फिर भी कितना दूध हो रहा है पूरा एक टाइम का? एक टाइम का अभी तो 4 भैंसे हाल दोने के लिए उसका 20 लीटर दूध हम डेयरी पे भराते हैं एक टाइम का? एक टाइम का मतलब 40 किलो दूध जाता है। वो बच्चा पीता है, हम घर पे भी रखता हूँ। तो कैसे मेंटेन कर रहे हैं पराग भाई? जैसे 4 भैंसे दूध दे रही हैं, 26 भैंसे खा रही हैं 4 भैंसों के दूध के पैसों से। ये पे अभी तो वो सब ड्राई हो गई, बच्चा देने वाली है 1-2 महीने की। अच्छा, कहने का मतलब ये है कि अच्छा ये समय ऑफ सीजन चल रहा है? हाँ, ऑफ सीजन बोल सकते हैं डेयरी का। ऑन सीजन शुरू होगा जब ये बारिश से स्टार्ट हो जाएगा 1.5 महीने बाद। अच्छा, तब बच्चे 2 महीने बाद। अच्छा, तो जो आप बच्चे तैयार कर लेते हैं तो आप अपने फार्म में रखते हैं, बेच देते हैं? मतलब क्या तरीका रहता है बच्चे तैयार करने? अपने फार्म पे रखते हैं। अपने फार्म पे रखते हैं? बच्चे बेचते नहीं। बच्चे बेचने का कोई काम नहीं, मतलब संख्या बढ़ा रहे हैं। अच्छा, तो अभी आपको जैसे 30 संख्या है, तो आपके पास जब आपने डेयरी करना शुरू किया, यानी मन लगा के काम शुरू किया था, तो कितने पशु थे स्टार्टिंग में आपके पास? स्टार्टिंग में मेरे पास 10-12 पशु थे। 10-12 पशु थे? हाँ। अच्छा, तो कितने दिन पहले 12 पशु थे? 5 वर्ष पहले। 5 वर्ष पहले, मतलब 5 वर्ष से ही मन लगाया आपने डेयरी में और 30 की संख्या में आ गए। बाहर से कुछ पशु ही खरीदा, नहीं तो बाकी सारे बाहर से बड़ी भैंस लाई और बच्चा तो नहीं लाता हूँ। बच्चा तो नहीं लाते हैं, तो आपको ये रहता है कि सारे बच्चे तैयार करना है? सारे बच्चों से लगाव रहता है? बच्चे ऐसे तैयार करते हैं कि जो बुल है वो सारा रखते हैं हम। अच्छा, बुल अच्छा रखते हैं? जैसे हम स्टार्टिंग में बुल देख के आए तो बुल अच्छा रखते हैं। तो ये बताइए पराग भाई कि लगभग जैसे अभी तो मान लीजिए कि गर्मी पड़ रही है, दूध बहुत कम हो रहा है, तो ठंडे में कितना ज्यादा दूध होता है एक टाइम का?
ठंडी में टाइम का 50-60 लीटर। टाइम का? हाँ टाइम का 1 कुंटल प्लस हो जाता है। हाँ। अच्छा, तो कितने रुपए का साल का आपका दूध बिक जाता है? अभी आज साल तो 24-25 में तो 13 लाख रुपया ना दूध बेचा। अच्छा, 24-25 में? 24-25 में 24-3 थी 25-3 थी। अच्छा, कितने रुपए का दूध बेचा? 13 लाख। 13 लाख रुपए का। अच्छा, तो उसमें से कितना खर्च हो जाता है, आपको क्या कुछ आइडिया है? खर्च 50% तो हो जाएगा। 50%? 6-7 लाख रुपए बच जा रहा है। और कितने लोग काम कर लेते हैं डेयरी में? डेयरी में 3-4 लोग। 3-4 लोग? 3 लोग काफी। घर के लोग ही करते हैं या बाहर से? बाहर से भी है, घर के भी है। बाहर के कितने लोग लगाए हुए हैं? 2 लोग। 2 लोग? 2 लोग हम हैं। 2 लोग आप हैं, तो सैलरी उनको देना पड़ता होगा, पैसे देना पड़ता होगा? पैसा देने पड़ते। साल के देते हैं, महीने के देते हैं? महीने के वो उसका 10,000 रुपया देता हूँ। 10,000 देते हैं, तो पूरा काम ओवरऑल चल रहा है। हाँ। और खेती से कितनी कमाई हो जाती है? खेती से भी हो जाती है 10-15 लाख रुपया। 15 लाख रुपए। तो लोग कुल मिला के अच्छा कमा रहे हैं, गांव में रह के, गांव में एक बढ़िया सा घर बना हुआ है और बढ़िया रह रहे हैं। ये इस भैंस का ऑर्डर कुछ ज्यादा ही अच्छा है, जैसे हम बार बार देखते हैं। इस भैंस ये कौन सी ब्यात में है? ये भी दूसरा ब्यात में है। उसको भी अभी 20 दिन हुआ बच्चा दिए। ये बच्चा वो भी 60 लीटर दूध है उसके पास अभी टाइम का। ऑर्डर इसका बहुत शानदार दिख रहा है, बहुत ही शानदार ऑर्डर, आप देख सकते हैं किसान साथियों। तो कुल मिला के भैंसे पालते हैं, गाय आपके पास एक भी नहीं दिख रही? गाय नहीं है। तो आप देसी गाय भी नहीं पाले हुए हैं घर के लिए भी? अच्छा, और आप भैंसों में ही काम कर रहे हैं। अच्छा, तो युवा पीढ़ी को आप क्या संदेश देना चाहते हैं? कैसा डेयरी फार्मिंग का काम है, इसको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? डेयरी फार्म तो जो आप जात मेहनत करना चाहते हो ने तो करना चाहिए। हाँ, जात मतलब खुद से मेहनत करना है, तो मेहनत करना है, मोस्ट वेलकम है। हाँ। अगर खुद से नहीं करना है तो फिर मत आओ। तो मत आओ। इसमें समस्याएं आपको क्या लगती हैं, कौन कौन सी समस्याएं आती हैं? समस्या तो कोई अभी तो नहीं है, वो चौमासा में रहती है। अच्छा, कैसी समस्याएं रहती हैं? वो ये खिलाने पिलाने के लिए जो बारिश चालू होती है वो दिक्कत की बात होती है इस चौमासा में। अभी तो कोई नहीं। चौमासे में मतलब दिक्कत होती है कि थोड़ा सा रोडें खराब हो जाती है, मिट्टी हो जाती है, वो समस्याएं आती है। और जैसे कि पशुओं की बीमारी में कुछ समस्याएं आती हों, या दूध बेचने में, या पशुओं का मैनेजमेंट करने में, ऐसा कोई प्रॉब्लम आज आपको समझ में आई? बीमारी कौन सी आती है? बीमारी नहीं रहती। बीमारी नहीं रहती? नहीं हो। घूमने वाली भैंस है जंगल में, उसमें बीमारी कम आती है। कम आती है। तो क्या प्लान है आपको, कितने पशु पालना है भविष्य में? पशु तो जो उसका जो उछेर है हम बढ़ाते रहेंगे, धीरे धीरे करके बढ़ते रहेंगे। तो नए पशुपालक साथियों का लास्ट में क्या कहना चाहेंगे? जैसे आपने बताया कि अगर आप खुद जात मेहनत करना चाहते हैं तो आ सकते हैं, और कुछ क्या डेयरी की हमें ध्यान रखना कोई ये मानस रख के जो आप करना चाहते हो वो अशक्य है। ठीक है पराग भाई, धन्यवाद जो आपने समय निकाल करके अपने काम का अनुभव बताया।